किसी भी दिशा से कोई खतरा आ सकता है। ऐसे कठिन समय में अल्लाह को याद करना और उससे दुआ करना बहुत ही महान बात है। संकट के समय में केवल अल्लाह को याद करना मानव का स्वाभाविक गुण है। अजरबैजान से संबंधित एक विमान बुधवार को कजाकिस्तान के अक्टाऊ के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इस हादसे के बाद विमान के दुर्घटनाग्रस्त होने से कुछ सेकंड पहले का एक वीडियो सामने आया। इस वीडियो में यात्री घबराए हुए नजर आ रहे हैं और दुआएं कर रहे हैं। इस हादसे में वीडियो रिकॉर्ड करने वाला व्यक्ति घायल हुआ लेकिन जीवित बच गया। अल्लाहु अकबर। कजाकिस्तान में 67 यात्रियों के साथ उड़ान भर रहा विमान बुधवार को दुर्घटनाग्रस्त हो गया। घटना में कजाकिस्तान के अधिकारियों ने बताया कि 38 लोगों की मौत हो गई। अल्लाह हम सभी को समझदारी, पूर्ण इस्लामिक ज्ञान और उस पर जीवन बिताने का सौभाग्य प्रदान करे। आमीन।